Dear students, welcome to the bio class. And our first chapter is life process. हमारा first chapter जो है वो life process है. So what is life process? The various process which are essential for the maintenance of our life, that is called life process. Now there are four main parts of life process, that is called nutrition, respiration, transportation and excretion. Nutrition, respiration, transportation and excretion, that are mentioned here. So they are main four topics. Now nutrition is also essential for our life. Without nutrition, we can't sustain our life in this environment or in this world. If we do not respire, then it is possible to have a life? No, that is not possible to have a life. Now, transportation. Transportation is also essential for our life. It means that what is transportation? The various substances which goes from one parts to other parts of our bodies, that is called transportation. Oxygen is also need to our hand, and this also need to our leg also. So transportation is also essential for our life. Now excretion. So if waste material accumulated in our body, then it forms toxic substances, it forms toxic materials inside our body, and it is very dangerous for our body. So excretion is also a part of our life, or we call life process. So these are the main four points or main four topics which are essential for the maintenance of our life, that is called life process. Now the various process which are essential for the maintenance of our life, that is called life process. जिंदगी जीने के लिए जो प्रक्रिया हम लोग अपनाते हैं उसी को हम लोग life process कहते हैं. अब जैसे देख लीजिए, पहला है nutrition, तो भोजन लेते हैं, भोजन चाहिए कि नहीं चाहिए, respiration होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए. अगर हम respiration नहीं करेंगे, हमारे अंदर energy नहीं बनेगी, life possible है? बिल्कुल नहीं, लाइफ पॉसिबल नहीं है. अगर हमारे अंदर ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा, एक सब्सटेंस का दूसरे बॉडी पार्ट से दूसरे पार्ट में नहीं जाएगा, लाइफ पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं. अगर एक्सक्रीशन नहीं होगा, लाइफ पॉसिबल है? वेरी गुड, बिल्कुल नहीं. लाइफ इज नॉट पॉसिबल विदाउट दीज फोर टॉपिक्स. सो ईच एंड एवरी टॉपिक इज अ चैप्टर लाइक टॉपिक. हर एक टॉपिक जो है एक एक चैप्टर के बराबर है. तो सबसे पहले बच्चों हम लोग क्या करेंगे, न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ेंगे. क्लियर, न्यूट्रिशन. अब बच्चों न्यूट्रिशन होता क्या है, व्हाट इज न्यूट्रिशन? सो न्यूट्रिशन वर्ड इज डिराइव्ड फ्रॉम नर्चर. नर्चर मीन्स पोषण प्रदान करना, पोषक तत्व प्रदान करना. क्लियर, न्यूट्रिशन मीन्स पोषक तत्व प्रदान करना. क्लियर. अब है द प्रोसेस बाय विच लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑब्टेन्ड फूड फॉर एनर्जी. किस लिए हम लोग भोजन किस लिए करते हैं? वेरी गुड, एनर्जी के लिए करते हैं. भोजन हम लोग किस लिए करते हैं? एनर्जी के लिए करते हैं. और उस एनर्जी का हम लोग क्या करते हैं? यूटिलाइज करते हैं. पढ़ने में यूटिलाइज करते हैं, खेलने में यूटिलाइज करते हैं, वेरियस काम में यूटिलाइज करते हैं. वह एनर्जी हमारे बॉडी को ग्रोथिंग करने में यूटिलाइज होती है, वह एनर्जी हमारे बॉडी को रिपेयर करने में यूटिलाइज होती है, वह एनर्जी हमारे बॉडी को मेंटेन करने में क्या होती है, यूटिलाइज होती है. क्लियर, क्लियर बच्चों. सो द प्रोसेस बाय विच लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑब्टेन फूड फॉर एनर्जी एंड यूटिलाइजेस देम. नाउ अ टर्म इज न्यूट्रिएंट्स. सो व्हाट इज न्यूट्रिएंट्स? द केमिकल सब्सटेंस व्हिच प्रोवाइड्स एनर्जी. द केमिकल सब्सटेंस व्हिच प्रोवाइड्स एनर्जी, दैट इज कॉल्ड न्यूट्रिएंट्स. यू हैव ऑलरेडी हियर्ड अबाउट कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, विटामिन्स, मिनरल्स.
minerals, etc., etc. These all are nutrients. These all are chemical substances. And these chemical substances present inside our food. Have you ever seen protein? No. Have you ever seen carbohydrate? No. These are the chemical substances which are found inside our food. We check pulses. And in the pulses, there is a protein. We check rice. And in the rice, there is a carbohydrates. Clear? In vegetables, we obtain vitamins, etc., etc. Clear? So, now we are going to describe about nutrition in details. अब हम लोग nutrition को detail में जानेंगे. So, there are two mode of nutrition. How many mode or type? There are two mode of nutrition, that is called autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition. दो तरह के न्यूट्रिशन होते हैं बच्चों. कौन कौन से? ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन और दूसरा होता है हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन. बात समझ में आई? अब बच्चों यहां पर हम लोग जानते हैं ऑटोट्रॉपिक. तो अगर हम लोग ऑटोट्रॉपिक को कट करेंगे तो क्या होगा? ऑटो प्लस ट्रॉपिक. क्या होंगे बच्चों? ऑटो प्लस ट्रॉपिक. ऑटो मीन्स नहीं नहीं ऑटो रिक्शा नहीं. ऑटो मीन्स सेल्फ, खुद से, स्वयं. क्लियर? ऑटो मीन्स क्या होगा बच्चों? सेल्फ. एंड ट्रॉपिक मीन्स हो जाएगा न्यूट्रिशन. क्या होगा? ट्रॉपिक मीन्स न्यूट्रिशन. सेल्फ न्यूट्रिशन क्या हो गया बच्चों? सेल्फ न्यूट्रिशन. सेल्फ न्यूट्रिशन अब होता क्या है? भोजन. यानी कि वैसे प्राणी, वैसे जीव जंतु, वैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म अपना भोजन स्वयं बनाए. बच्चों एक बात बताइए, आपके घर में खाना बनती है कि पकती है? पकती है. हाँ, वेरी गुड. हम लोग जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म खाना को क्या करते हैं? पकाते हैं. किसी के बनाए हुए भोजन को क्या करते हैं? पका कर तब उसको खाते हैं. एनिमल जो है वो डायरेक्ट खाते हैं पेड़ पौधे. लेकिन अब सवाल है कि भोजन बनाता कौन है? तो यही ऑटोट्रॉपिक, जितने भी ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म होंगे वह अपना भोजन क्या करते हैं बच्चों? स्वयं बनाते हैं, खुद बनाते हैं. सेल्फ न्यूट्रिशन यानी कि अपना भोजन क्या करें? वह स्वयं बनाते हैं, दैट इज कॉल्ड सेल्फ न्यूट्रिशन. अब हेटेरोट्रॉपिक का भी मतलब जान लेते हैं बच्चों. तो हेटेरो मतलब होता है अदर. क्या होता है? अदर. और ट्रॉपिक का मतलब तो आप लोग जान ही रहे हैं. वेरी गुड. ट्रॉपिक मतलब गुड. न्यूट्रिशन क्या होते हैं बच्चों? न्यूट्रिशन तो वैसे ऑर्गेनिज्म जो दूसरे पर डिपेंड हो. किस लिए? भोजन के लिए. उसको हम लोग क्या बोलेंगे? हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन. तो बच्चों हम लोगों ने देखा कि ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन एंड हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन. हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन थोड़ा हम लोग बाद में पढ़ेंगे, उसके पहले हम लोग पढ़ते हैं ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन. तो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन जैसा कि आप लोग जानते हैं, ऑटो मीन्स सेल्फ एंड ट्रॉप्स मीन्स न्यूट्रिशन. सो दोज ऑर्गेनिज्म हु प्रिपेयर देयर ऑन फूड फ्रॉम सिंपल ऑर्गेनिक मैटर या इनऑर्गेनिक मैटर. सो इन ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन द ऑर्गेनिज्म मैन्युफैक्चर देयर फूड फ्रॉम सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस. दैट इज कॉल्ड यहां पर इनऑर्गेनिक.
inorganic substances that is called autotrophic nutrition. It means that simple inorganic substances मतलब what? कार्बन डाइऑक्साइड सनलाइट यही चीज का इस्तेमाल करके जो ऑर्गेनिज्म अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसको हम लोग ऑटोट्रॉफिक कहते हैं. क्या कहते हैं बच्चों? ऑटोट्रॉफिक कहते हैं. अब ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कौन बनाते हैं? कौन बनाते हैं? हाँ, प्लांट. ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कौन बनाते हैं? तो प्लांट. और कौन प्लांट? तो ओनली ग्रीन प्लांट. ग्रीन प्लांट कैसे बनाएंगे? तो ग्रीन प्लांट ही क्यों? क्योंकि ग्रीन प्लांट में एक पिगमेंट पाई जाती है जिसका नाम है क्लोरोपिल. क्लोरोपिल क्या करता है? सनलाइट को ट्रैप करता है. सनलाइट को क्या करता है? एब्जॉर्ब करता है. और उसी सनलाइट के मदद से, वाटर के मदद से, कार्बन डाइऑक्साइड के मदद से हरे पौधे अपना भोजन जो बनाते हैं वही ऑटोट्रॉफिक कहलाते हैं. और उस प्रोसेस को, भोजन बनाने के प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस. फोटो का मतलब होता है बच्चों लाइट एंड सिंथेसिस का मतलब प्रिपेयर. तो लाइट के प्रेजेंस में, लाइट की उपस्थिति में हरे पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस कहते हैं. अब बच्चों आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में देखा होगा कि प्लांट के पास टू वास्कुलर सिस्टम होते हैं, दैट इज कॉल्ड जाइलम टिश्यू एंड फ्लोएम टिश्यू. याद आई? वेरी गुड. तो प्लांट का हमारा ये क्या है? दिस इज रूट. क्लियर? अब जाइलम का काम क्या है? जाइलम क्या करता है? हाँ, जाइलम क्या करता है? वो वाटर को एब्जॉर्ब करता है. कहां से? सॉइल से. और वाटर को एब्जॉर्ब करके वो कहां भेजता है? अपवर्ड डायरेक्शन में. कहां भेजता है बच्चों? अपवर्ड डायरेक्शनल. और इसका डायरेक्शन हमेशा यूनी डायरेक्शनल होते हैं जैसा कि बताए थे नाइन्थ क्लास में. अब जब अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा तो यह वाटर यहां भी जाएगा. गया तो यहां लीफ में चला गया. वाटर कहां आ गया बच्चों? लीफ में आ गया. वाटर लीफ में जाकर गया. इन्वायरमेंट में क्या मौजूद है बच्चों? CO2, कार्बन डाइऑक्साइड. तो इन्वायरमेंट से क्या लिया? कार्बन डाइऑक्साइड. दोनों आपस में मिल गया. अब देखिए वाटर भी आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड भी आ गया. और पत्ते में क्या है बच्चों? मम्मी लोग जब घर पे खाना पकाती है तो चावल और पानी कहाँ रखती है? बर्तन में रखती है ना. तो सपोज दैट लीफ हमारा किचन हो गया और बर्तन क्या हो गया? क्लोरोफिल हो गया. क्या हो गया बच्चों? क्लोरोफिल. जो कि क्लोरोफिल का काम क्या है? सनलाइट को एब्जॉर्ब करना, हीट को क्या करना? एब्जॉर्ब करना. तो क्लोरोफिल क्या होता है? हीट को, सनलाइट को क्या करता है? एब्जॉर्ब करता है. अब सन यहां पर है, सन से क्या आ रही है? सनलाइट. कहां जाएगी? क्लोरोफिल के पास. यहां क्या आ गई बच्चों? सनलाइट आ गई ना बच्चों. अब हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड भी हो गया, वाटर भी हो गया, क्लोरोफिल नाम का बर्तन भी हो गया और सनलाइट रूपी गैस भी हो गया. खाना पकेगी कि नहीं पकेगी? खाना पकेगी ना. वेरी गुड. तो यहां पर क्या होगा बच्चों? भोजन पकेगा तो वह भोजन क्या होगा? ग्लूकोज. क्लियर? प्लस क्या बनेगा? वाटर. और क्या बनेगा? ऑक्सीजन. क्या बनेगा बच्चों? ऑक्सीजन. और ये ऑक्सीजन रिलीज हो जाती है इन्वायरमेंट में.
तो हम लोग कहते हैं क्या कि प्लांट जो है कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, रिलीज करते हैं, कब? ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। और फोटोसिंथेसिस कब होंगे? ड्यूरिंग डे टाइम, दिन के समय में ही फोटोसिंथेसिस होंगे, रात के समय फोटोसिंथेसिस नहीं होंगे, नेवर बी हैपन इन नाइट। क्लियर, समझ में आई बच्चों? अब चलिए एक एग्जांपल के माध्यम से देख लेते हैं, अगर नहीं समझ में आई तो एग्जांपल के थ्रू हम लोग देखते हैं कि सपोज दैट आप लोग घर में जब खाना पकते देखते हो, या बर्तन लिया जाता है, बर्तन में पानी डाली जाती है, उसमें चावल डाला जाता है, फिर क्या किया जाता है, उसको गैस स्टोव पे रख दिया जाता है। अब क्या होता है, ये हमारा गैस सिलेंडर हो गया, क्लियर, फ्लेम दे दिया गया। तो इस बर्तन को आप लोग मान लीजिए क्लोरोफिल, क्लोरोफिल यहां तो आपका वाटर हो गया, ये आप राइस मान लीजिए, कार्बन डाइऑक्साइड को क्या मान लीजिए, राइस मान लीजिए, इसको आप लोग सनलाइट मान लीजिए। अब जब इतना सारा चीज है तो भोजन पकेगी कि नहीं पकेगी? पकेगी ना। और जब भोजन पकती है तो वेपर निकलती है ना, उसको आप लोग O2 मान लीजिए। क्लियर, ये जस्ट आपको समझाने का एक प्रोसेस था। क्लियर, बात समझ में आई? अब बच्चों अब देखिए इसका रिएक्शन हम लोग देखते हैं। तो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड? सबसे पहले हम लोग यहां रिएक्शन लिख लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर प्लस, यहां क्या है बच्चों, क्लोरोफिल है, यहां सनलाइट है, ग्लूकोज हुआ, वाटर हुआ और ऑक्सीजन रिलीज हो गया, यही ना हमारा फोटोसिंथेसिस में इन्वॉल्व है। तो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड? CO2, वाटर H2O, क्लोरोफिल, सनलाइट, ग्लूकोसिस H12O6 प्लस H2O प्लस O2। क्लियर, सॉरी यहां 12 हो जाएगा। सो दिस इज द रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस। यह क्या है, फोटोसिंथेसिस का हमारा रिएक्शन हो गया, और फोटोसिंथेसिस के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो जाती है, रिलीज हो जाती है। समझ में आई बच्चों? तो कार्बन डाइऑक्साइड कहां से लिया, एनवायरमेंट से लिया, कौन लिया, प्लांट लिया, कहां लिया, लीफ में लिया, वाटर कहां से लिया, सॉइल से लिया, क्लोरोफिल ऑलरेडी मौजूद है, सनलाइट कहां से लिया, सन से लिया, क्या बना, ग्लूकोज बना, वाटर बना और ऑक्सीजन रिलीज हो गया। इसी प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं, इसी प्रोसेस को क्या कहेंगे, फोटोसिंथेसिस कहेंगे। तो बच्चों हम लोग फोटोसिंथेसिस को समझने के बाद ऐसा लगा कि डिफिनेशन भी देना जरूरी है, तो यहाँ पर डिफिनेशन आपका फोटोसिंथेसिस का लिखा हुआ है, उम्मीद है कि आप लोग नोट कर सकते हैं। द प्रोसेस बाय विच ग्रीन प्लांट्स प्रिपेयर देयर फूड, वैसा प्रोसेस जो कि ग्रीन प्लांट्स अपना भोजन स्वयं बनाते हैं विद द हेल्प ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, किसकी सहायता से, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की सहायता से, इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, सनलाइट और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में अपना भोजन बनाते हैं, उसको हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं।
इस प्रोसेस में ऑक्सीजन क्या होती है, रिलीज होती है, और हेयर इज द इक्वेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस। क्लियर?